For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss a video from Bollywood Spy. बिग बॉस 11 के सेट से आई है एक बुरी खबर, लेकिन इस बार इस दुर्घटना के पीछे शो के कंटेस्टेंट नहीं बल्कि लोनावला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है। दरअसल महाराष्ट्र के लोनावला में स्थित बिग बॉस के सेट्स पर इस दिन बुलडोजर चलाकर 13 इलीगल टॉयलेट्स को तोड़ दिया गया। वैसे लोनावला के म्युनिसिपल चीफ सचिन पवार का इस विषय पर कुछ और ही कहना है। उनके मुताबिक 27 नवंबर शो के मेकर्स को नोटिस भेजा गया था, लेकिन उनके इस विषय पर मोल न देने के बाद ही डिमोलिशन का ये फैसला लिया गया। बता दें, सेट पर मौजूद स्टाफ के लाख रोकने के बावजूद एलएमसी वर्कर्स अपने काम पर अड़े रहे। अगर इस शो की बात की जाए तो फिलहाल बिग बॉस 11 अपने 9वें हफ्ते में है, जहां घर के सदस्यों के कारनामों के चलते आए दिन ये शो सुर्खियों में आ ही जाता है। तो दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है? हमें अपने सुझाव नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में बताइए और जुड़े रहिए बॉलीवुड स्पाई के साथ।